हेलो गाइज, आपका हार्दिक स्वागत है आपके अपने मेडिकल नॉलेज यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आप जिस सिरप को देख रहे हो ये कफ सिरप होती है, खांसी में काम आने वाली सिरप होती है। दोस्तों, ये 100 ml की सिरप होती है जो फेंसिडिल डीएक्स की कंपनी की सिरप है दोस्तों, जिसमें साल्टोटा डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन हाइड्रोब्रोमाइड एंड क्लोरफेनिरामिन मेलेट कफ सिरप ये होती है। दोस्तों, ये सारे जो साल्ट है कफ में काम आने वाले, खांसी में काम आने वाले साल्ट है दोस्तों। इसके कंटेंट्स हम देखते हैं, जैसे डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन हो गया 10 mg हो गया, और क्लोरफेनिरामिन 2 mg हो गया। ये 12 mg की ये टोटल ये सिरप होती है दोस्तों। और इसका शेड्यूल हम इसके देखते हैं दोस्तों। इट इज़ डेंजरस टू टेक